हेलो दोस्तों, मुर्गा घर फार्म में आपका स्वागत है। दोस्तों अपने पास आज एक नूरी पठा आया है टॉप क्वालिटी का। 17 से प्लस इसकी हाइट है और बहुत ही लंबी हाइट में जाने वाला जानवर है। बंद जोड़ का है, अभी 8 महीने एज है। जिस भाई ने भी लेना है तो हमसे कांटेक्ट कर सकता है। स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, हाइट आप चेक कर सकते हो मेल की। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है भाई। बाकी जिसने कोई भी पैरेट वीक असील भी लेने हो तभी अपने पास मिल जाएंगे।